गाइस, ये गाड़ी अभी सीएनजी आ चुकी है और गाड़ी में कोई लाइट वगैरह नहीं आ रहा। ये हमारे सर जी नमस्कार। नमस्ते। आप मेरे को बताओ, जो गाड़ी में प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया? जी बिल्कुल, क्या बोलना चाहेंगे सर, काम कैसा हुआ? काम परफेक्ट हुआ है और जो फॉल्ट था वही बताया और उसका एक सोल्यूशन करके दिया उन्होंने। और जो आपकी आंखों के सामने काम हुआ ना? जी बिल्कुल बिल्कुल। और जो बोला था वही हुआ? जी देखा था ना आपका जी पॉइंट खराब था? बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू सर। हम लोग ऐसा ही काम करते हैं, कोई भी गाड़ी हो आप देख आओ, आपको करके मिलेगा। सुदन सीएनजी में मेरा थाने घोड़बंदर रोड, आनंद नगर, डी मार्ट। आप मेरे चैनल को जाके सपोर्ट करें। थैंक